ये है पाकिस्तान के हेलीकॉप्टर की मालकिन। ये इंडिया की पुराने हेलीकॉप्टर को देखकर हंसने लगती है। तभी इंडियन लड़की को गुस्सा आ जाता है और वो गैराज में जाकर अपने पुराने हेलीकॉप्टर को रिपेयर करने लगती है और रिपेयर करके ये भी हेलीकॉप्टर को नया बना देती है और पाकिस्तानी लड़की से रेस लगाने का चैलेंज करने लगती है। पाकिस्तानी लड़की चैलेंज एक्सेप्ट कर लेती है और रेस शुरू हो जाता है। दोनों तेजी से आगे बढ़ती हैं और दोनों एक दूसरे से आगे होने का पूरा कोशिश करती हैं, लेकिन नहीं हो पाती हैं और दोनों बराबर में ही चलती है। अब हार जीत का फैसला वोटिंग से होगी। पाकिस्तान को जिताने के लिए कमेंट और इंडिया को जिताने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक देकर जाएं।